अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं मोहम्मद यूसुफ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डिजिटल डिश इन्फो एंड विलेज। फ्रेंड्स, आज की आपके लिए ख़ास ही वीडियो है। थंबनेल तो आपने देख लिया होगा। ये मेरे पास एक 17 का चाइना टीवी आया हुआ है। इसका मसला ये है कि एक तो ऑडियो का मसला है और ना ही कोई चैनल आ रहे हैं, ना कोई पिक्चर सही है, पिक्चर ठीक है, ना ही कोई सेटिंग ठीक है। मैं आपको इसकी मुकम्मल अपडेट देने वाला हूं। आगे चलने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें जो नए व्यूअर हैं, और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आगे चलते हैं। फ्रेंड, टीवी को मैंने दोबारा ऑन कर दिया है। ये देखें, ये ऑन हो गया। ये केबल पेन है, मैं इसको लगा रहा हूँ। ये मैंने लगा दी है। अब मैं आपको इसके चैनल सर्च करके दिखाता हूँ। ये देखें, ये मेन्यू का बटन आपने दबाना है। ये चाइना का रिमोट है 63। मेन्यू का बटन दबाने के बाद ये आपने पहले इसकी लैंग्वेज चेंज करनी है, इसकी ज़बान चेंज करनी है आपने। ये देखें, ये इंग्लिश हो गई। और ये क्लॉक सेटिंग हो गई, ये साउंड सेटिंग हो गई, कलर सेटिंग। ये N443, लेकिन इसको आपने ऑटो पे रखना है। और इसको आपने, ये देखें, इसका एक ऑप्शन नहीं आ रहा, वो फैक्ट्री के सेटिंग में से सेट होगा। ये मैं आपको दोबारा प्रोसेस का चेक करा देता हूँ। ये देखें, ये आ गया चैनल सर्च। आपने ऑटो सर्च करना है। ये ऑटो सिलेक्शन करने के बाद आपने वॉल्यूम का बटन दबाना है, साइड वाला वॉल्यूम जमा वाला। ये देखें, आपके सामने चैनल सर्च हो रहे हैं। ये देखें, ये चैनल आ रहे हैं। इसको मुकम्मल प्रोसेस करना है। मैं थोड़ी वीडियो को स्किप कर देता हूँ। ये देखें, ये मुकम्मल हो गई है सेटिंग इसकी। ये देखें, ये चैनल पीटी होम आ गया है। इसकी आवाज़ नहीं आ रही आपके सामने, इसकी आवाज़। ये देखें, ये कलर हो गए और ये ज़बान सेटिंग हो गई, इसकी लैंग्वेज। नीचे कैलेंडर, गेम्स और लॉटरी। दोबारा मैं आपको ले चलता हूँ। ये देखें, ये हो गया कलर सेटिंग, साउंड सेटिंग। लेकिन ना कलर तो सही है, नीचे साउंड सेटिंग ये ठीक नहीं है। ये देखें, ये इसकी फैक्ट्री में से सेटिंग करनी पड़ेगी। और ये हो गया ऑप्शन चैनल सर्चिंग वाला। मैं आपको फैक्ट्री सेटिंग करके दिखाता हूँ इसका। ये देखें, ये बटन उन्होंने एक्स्ट्रा लगाया है, ये फैक्ट्री सेटिंग का है। ये देखें, फैक्ट्री ऑन हो गई। और अब ये यहाँ से आपने ब्राइट्स, कंट्रास्ट वगैरह एडजस्ट कर सकते हैं इस ऑप्शन से। और दोबारा आपने प्रेस करना है वही फैक्ट्री वाले बटन को। ये देखें, ये यहाँ से आप वी साइज हो गया और वी लाइन हो गया और वी प्रोटेक्शन हो गया। ये देखें, ये वी साइज वगैरह एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ से आपने इस तरह करना है कि ये जो बटन है म्यूट वाला, ये दबाना है आपने। ये देखें, ये एक बार मरतबा फिर आपने दबाना है, एक मरतबा और दबाना है। ये देखें, ये सेटअप सेलेक्ट का ऑप्शन जो है ये ऑन करना है, आपने 1 पे रखना है। 1 पे रखने के बाद दोबारा आपने प्रेस करना है
म्यूट वाला बटन, ये देखें ये स्टीरियो हो गया, ये हो गया ऑप्शन, ये आप ऑप्शन चेक कर लें। ये देखना FM, ये वॉल्यूम, और ये देखें ये जो 5.5 वाला ऑप्शन है ये आपने ऑन कर देना है, ठीक है ना। इसको सेट कर ऑन करने बाद दोबारा आपने आगे चलना है, म्यूट वाले बटन को दबाना है। ये ट्यूनर वगैरह बैंड सिलेक्शन हो गया, और ये गेम वगैरह हो गई। ये इंग्लिश ज़बान चेंज, मैं इंग्लिश पे इसको सिर्फ सेलेक्ट करता हूँ, और दोबारा आपने फैक्ट्री वाला बटन दबा देना है एक मरतबा, फिर आपने दूसरे मरतबा ना। अब आपको मैं वहीं सेटिंग्स पे ले चलता हूँ। ये देखें ये साउंड का ऑप्शन हो गया, ये देखें, ये देखें ना, ये अब आवाज़ आ रही है। ये देखें ना, ये अब आवाज़ आ रही है इसकी। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और मेरे चैनल को नए व्यूअर से रिक्वेस्ट है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।